इस वक्त हम मानी कैटल फार्म में मौजूद हैं। का कलेक्शन मैं आपको दिखाता हूँ। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलेक्शन है। थोड़ा खुला हुआ ये ब्राह्मण खड़ा हुआ है इनका, सबसे जायंट बोले इनका ब्राह्मण। फार्म का ब्यूटी है ये। देखिए माशाल्लाह बहुत ही जायंट बोले ये। वीडियो में छोटा लग रहा होगा लेकिन मेरे बता रहा हूँ बहुत ज़बरदस्त बोल है। माशाल्लाह मानी कैटल फार्म का माशाल्लाह ये बहुत ही ज़बरदस्त बुल है। ये आप देख सकते हैं खूबसूरती में, वज़न में, साइज में है। ये थोड़ा एग्रेसिव लेकिन मार रहा है, ये गुस्से में है। असल में इतने सारे लोगों को देख के परेशान हो जाते हैं दिन भर जानवर दिखते लोग। मैं आपका भी पूरा कलेक्शन इनका दिखाता हूँ। माशाल्लाह से एक बछड़ा ये है, एक बछड़ा ये बंधा हुआ माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत प्रिंट में। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बछड़ा ये भी। देखिए माशाल्लाह कितना हैवी बछड़ा है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बछड़े हैं। इनके साल के कलेक्शन का बहुत ज़बरदस्त है, आउट क्लास कलेक्शन है। आप लोग देख सकते हैं। देखें माशाल्लाह ये देखें माशाल्लाह बछड़ा खुला हुआ है। खूबसूरती देखें आप माशाल्लाह। ये देखें सहवाग का बछड़ा बंधा हुआ माशाल्लाह। कमर चेक करें, ज़बरदस्त बछड़ा है ये। मुझे नज़र आ रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत ही कोई ज़बरदस्त बछड़ा है माशाल्लाह। ये देखें बेहतरीन चादर में, ये देखें
ज़बरदस्त झालर में माशाल्लाह, ये बछड़ा बहुत ज़बरदस्त है। कलेक्शन में आपको इनका पूरा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं सारे जानवर आपको दिखा सकूँ। भाई यहाँ पे तो मैं ये देखिए जोड़ा बंधा हुआ माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त बछड़ा है। कल में वीडियो में अंदाज़ा नहीं होगा आप लोगों को, लाइव आप इसका देखोगे तो इनका आपको वज़न और हजम इनका पता चलेगा। ये देखें आप, सेम ऐसा ही एक और बहुत ज़बरदस्त बछड़ा है माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह 3 बछड़ा बोले हैं। रैंप पे आ रहे हैं माशाल्लाह तीनों। अच्छा अभी आप काम करो, तो मैंने इसको अभी मुझे मिला था, मैंने कहा भाई वो मालिकों को बैनर तो दिखा दो कहाँ लगाए, मुझे तो दिख नहीं रहे, आप ही कोई बता दो तो कहाँ लगाए हैं। नहीं आप अगर बोलो कि भाई वो मार्केट के बैनर आपने लगाए थे वो कहाँ गए, हमें पता तो मैं जाके देखे तो नहीं, हमें कुछ भी नहीं दिख रहा। बोलो हमने साथी अपना बोर्ड एक बनाया ना, ऐसे प्रेशर तो दो आप कम से कम। ब्राह्मण बछड़ा खोल दिया इन्होंने अपना, ब्राह्मण देख सकते हैं, इसकी खूबसूरती देखें आप बस। हिरन भी छोड़े हुए इन्होंने, हिरन भी दिखाता हूँ आपको माशाल्लाह। डर रहे हैं, डर के भाग रहे हैं, डर के भाग रहे हैं। ये है बड़े प्यारे, आप देख सकते हैं। हिरन भी अवेलेबल है इनके पास।